सब्सक्राइब करें पाकिस्तान मीडिया टुडे को और प्रेस करें इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हसनैन कैटल फार्म के ऊपर और यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त माल आया हुआ है। 2019 की ये फ़र्स्ट वीडियो है, बकरा ईद 2019 की, और बहुत सारा माल पलाई पर भी आया हुआ है और फॉर सेल भी है। अभी इस वीडियो में मैं आपको सारा माल दिखाऊँगा इंशाल्लाह, पलाई वाला भी, फॉर सेल वाला भी। आसिम भाई का नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर मिल जाएगा, जो यहाँ के ओनर हैं, आपने उनसे कॉन्टैक्ट करना है, ठीक है। पलाई का जो माल है उसके हवाले से भी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जो फॉर सेल है उसके हवाले से भी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वीडियो आपने एंड तक देखनी है, पसंद आए तो इसको लाइक भी करेंगे, कमेंट करके बताएं कि सबसे प्यारा जानवर आपको कौन सा लगा। आसिम भाई का नंबर आपको वीडियो में मिल जाएगा, तो उनसे आप कॉन्टैक्ट करें। थैंक यू सो मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हसनैन कैटल फार्म पर, और ये जो जानवर हैं इसमें से कुछ जानवर फॉर सेल हैं और कुछ जानवर जो है वो पलाई के ऊपर आए हुए हैं, उनके क्लाइंट्स के डिफरेंट। मैं आपको सारे जानवर दिखा रहा हूँ, वीडियो आपने एंड तक देखनी है, ठीक है। एक से बढ़कर एक जानवर है माशाल्लाह से, हर साइज़ में, और दांत वगैरह के हिसाब से हर उम्र के जानवर अवेलेबल हैं इनके पास, और पलाई सर्विस भी है। सारी डिटेल्स इंशाल्लाह आपको मिलेंगी इस वीडियो के अंदर। बाकी जो ओनर हैं यहाँ के आसिम भाई, उनका नंबर भी मैं स्क्रीन के ऊपर जो है वो एडिट करके लगा दूँगा, उसकी स्लाइड, उनसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और सारी बाकी इन्फॉर्मेशन आप उनसे भी डिटेल्स हासिल कर सकते हैं कि कौन सा जानवर कितने का है और कौन सा पलाई के ऊपर है। अपने जानवर भी आप यहाँ पे ख़रीद के इनसे यहीं पर ही जो है वो पलाई भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो अभी तो आपको मैं एक ओवरव्यू देता हूँ कि सारे जानवरों का। आपको वीडियो अगर पसंद आए तो एंड तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि सबसे ज़्यादा आपको ज़बरदस्त जानवर कौन सा लगा। ये पूरे जो हैं सारे के सारे नुकरे हैं यहाँ पे स्टार्ट में, और एक से बढ़कर एक नुकरा है माशाल्लाह से, हैवी झालर देखें माशाल्लाह से। माशाल्लाह चीज़ देखें माशाल्लाह से, कितनी प्यारी, कितनी ज़बरदस्त चीज़ है माशाल्लाह। के कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। चश्मा प्रिंट के अंदर है, कान ब्राउन है, बहुत प्यारा बच्चा है माशाल्लाह से। बहुत प्यारा प्रिंट है, दुम पे हल्का सा ब्राउन कलर है, कानों के ऊपर, आँखों के ऊपर, बाकी पूरा पिंक नोज़ है, ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये एक अबलग के अंदर आ गया, सिल्वर स्पॉट्स हैं इसके ऊपर, आगे सीने के ऊपर देखें माशाल्लाह। ब्यूटी चेक करें यार, ये एक और ब्यूटी माशाल्लाह ज़बरदस्त। क्या प्रिंट है यार भाई, उसको देखने दो, ये देखो ज़रा। और सबसे ज़बरदस्त बात जो मुझे हसनैन कैटल फार्म की लगती है वो ये है कि इन्होंने जो है बग़ैर किसी फीड वगैरह के, बग़ैर किसी दूसरे तरीक़ों के ऑर्गेनिकली जो है ये जानवरों को पाल रहे हैं। सामने चारा अगर आपको इनका दिख रहा हो, ठीक है, वही भूसा वगैरह, वही जो है आपका चोकर, चने की अट्टी, दलिया, तो सारी जो है ऑर्गेनिक चीज़ें जो होती हैं उनके ज़रिए। और दूध वगैरह मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया था लास्ट टाइम, के दूध वगैरह पिलाते हैं डेली पर्पस के ऊपर, 3 किलो, 2.5 किलो, 2 किलो जानवर की हेल्थ के हिसाब से माशाल्लाह। ये देखें ज़रा चितकबरे के अंदर कितना खूबसूरत प्रिंट है। अच्छा, मुझे
कमेंट करके बताएं कि ये जो है ये साहिवाल है या ये जो है वो चोलिस्तानी है, क्योंकि प्रिंट तो इसका सम लाइक चोलिस्तानी टाइप है, लेकिन मुझे मुंह से जो है डाउट हो रहा है कि ये शायद साहिवाल है या फिर साहिवाल चोलिस्तानी का क्रॉस। ये आपने मुझे कमेंट करके बताना है। अच्छा, इसमें जो आपको जानवर दिखा रहा हूँ कुछ फॉर सेल हैं और कुछ जो है वो क्लाइंट्स के उनके पलाई के ऊपर है। तो आपने आसिम भाई से कांटेक्ट करना है। नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा आसिम भाई का, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर मिल जाएगा, और उनसे आप सारी डिटेल्स मालूम कर सकते हैं, उसके प्राइस क्या हैं और बाकी सारी मालूमात जितनी भी हैं। ये देखें माशाल्लाह से हर प्रिंट में इनके पास इस वक्त ब्यूटी मौजूद है, बड़ा ज़बरदस्त माल आया हुआ है। ये देखें साहिवाल बच्चा, देखें इसकी झालर कितनी प्यारी है, शाइनिंग देखें इसके ऊपर माशाल्लाह, और माशाल्लाह के कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। ये आ गया एक टाइगर प्रिंट के अंदर, ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या चीज़ है भाई। ये भी एक और है टाइगर प्रिंट में। अच्छा, आगे अभी दो आ रहे हैं बड़े ज़बरदस्त जानवर, ये देख लें ज़रा टाइगर प्रिंट। आप बताएं आपको सबसे ज़्यादा कौन सा प्रिंट पसंद है। ये एक टाइगर हो गया, पहले आपको अबलक और नुकरे दिखा दिए और चितकबरा एक दिखा दिया, और ये आ गया ब्लैक जेट। मुझे पर्सनली जो है वो एक अबलक बड़ा पसंद होता है, एक चश्मा प्रिंट बड़ा पसंद है, और तीसरा जो है वो चोलिस्तानी का जो चितकबरा होता है ये बड़ा पसंद होता है मुझे। ये भी बड़ा प्यारा प्रिंट है, ये देखें माशाल्लाह, मोज़ा प्रिंट कहलाता है ये। आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं, दिस इज़ कॉल्ड मोज़ा प्रिंट। ये जो इसके पाँव हैं, चारों पाँव वो वाइट कलर के हैं, ठीक है, नीचे से टखने जो हैं, बाकी जो है वो कलरफुल है, ब्राउन एंड वाइट है। तो ये भी बड़ा एंटिक प्रिंट है, मोज़ा प्रिंट कहलाता है ये। तो माशाल्लाह बहुत यूनिक चीज़ें रखी हुई हैं, एक एक प्रिंट। चश्मा भी है आँखों के ऊपर, और ये थोड़ा सा एग्रेसिव है। ये देखो ज़रा, हल्का सा पास गए तो इसने तो जो है ना थोड़ा सा जो है नाराज़ लग रहा है ये, लेकिन बहुत प्यारा प्रिंट है माशाल्लाह से। अच्छा, दूसरी एक बात इनकी बड़ी ज़बरदस्त वो ये कि ये जो हैं सारे जानवर वैक्सीनेटेड हैं, ठीक है। डिवॉर्मिंग इनकी अभी रिसेंटली उन्होंने डिवॉर्मिंग भी करी है, और वैक्सीनेशंस वगैरह भी यहाँ पे प्रॉपरली होती हैं सारी चीज़ों की। ये देखें माशाल्लाह, अब यहाँ से छोटे जानवर शुरू हो गए। अच्छा, जो इस एज के जानवर हैं, बड़े जानवर हैं, उनकी पलाई के मुझे आसिम भाई ने जो बताए थे, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तकरीबन 22,000 रुपये मंथली जो है उसकी चार्जेस हैं, जो बड़ा जानवर है। जो इस एज का आ जाता है, थोड़ा सा इनसे छोटा जानवर यहाँ पे जो लगे हुए हैं, वो तकरीबन 17 साढ़े 17,000 रुपये उनकी ये चार्जेस हैं। और जो बिल्कुल ही छोटे आ जाते हैं, आगे मैं भी आपको दिखाऊंगा आगे वीडियो में, वो बच्चे जो हैं तकरीबन 12,000 रुपये उनके चार्जेस हैं पर मंथ के पलाई के। ये देखें माशाल्लाह, प्रिंट चेक करें माशाल्लाह से, बड़ा खूबसूरत प्रिंट है। और बच्चियाँ है माशाल्लाह, बहुत प्यारी बच्चियाँ है। अगेन मैं बात रिपीट कर दूं, आप लोगों को कोई भी जानवर इसमें से पसंद आए तो आप आसिम भाई से कांटेक्ट करें। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और स्क्रीन पे भी मिलेगा, ठीक है। और वो आपको कंफर्म करेंगे कि कौन सा जानवर फॉर सेल है, कौन सा जानवर जो है वो किसी क्लाइंट का पलाई के ऊपर है। ये देखें माशाल्लाह, नुकरियाँ खड़ी हुई हैं बहुत प्यारी प्यारी। वीडियो पसंद आ रही है तो काइंडली लाइक ज़रूर करना है और शेयर करना है फ्रेंड्स के साथ। माशाल्लाह के कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अल्लाह सेहत दे तमाम जानवरों को, बहुत प्यारे जानवर हैं, दिल खुश हो गया मेरा तो। ये देखें कितना प्यारा प्रिंट है। ये गाय है, फीमेल है, मेरे ख्याल से चोलिस्तानी की लग रही है, आई डोंट नो, आप लोग कमेंट्स करके बताएं मुझे। जानवरों के इस वक्त हुआ है वनडे का टाइम, खाने का टाइम हुआ है, तो इस वक्त जो है ना ज़रा नाराज़ लग रहे हैं जानवर, तो लिहाजा ज़्यादा करीब जाने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, जो भी आपको जानवर पसंद आए
तो या तो आप वीडियो शेयर करके आसिम भाई को व्हाट्सएप पे उसका बता दिएगा कि भाई फ़लाँ टाइम के ऊपर वीडियो में जो जानवर दिखा है मुझे वो परचेज़ करना है, क्या वो परचेज़ के लिए अवेलेबल है। या फिर ये है कि आप वीडियो से स्क्रीनशॉट लेके वो उनको सेंड कर दिएगा कि ये जो जानवर है ये इसकी आप मुझे डिटेल्स बता दें, ये फॉर सेल है कि नहीं है। ठीक है। ये माशाल्लाह साहिवाल में बछड़ा, बहुत प्यारा बछड़ा है। झालर वगैरह देखें इसकी। ये साहब खड़े हैं इंतज़ार में कि जल्दी से जो है ना वो खुरली के अंदर चारा डले और स्टार्ट हो जाए। ब्राउन एंड वाइट, बहुत प्यारा प्रिंट है। ये लाइन किंग प्रिंट, ये प्रिंट भी मुझे बड़ा पसंद है।